कभी कभी जिंदगी की भागदौड़ में समझदारी है थोड़ा रुक जाना, रुक कर ये सोचना कि जहां जा रहे हो वहां जाना भी है कि नहीं। जिस मंजिल के पीछे भाग रहे हो उसे सच में पाना भी है कि नहीं। क्योंकि कभी कभी हम सिर्फ भागने के लिए ही भाग रहे होते हैं। रुक जाएंगे तो हार जाएंगे, इस डर से ना जाने कहाँ जा रहे होते हैं। फिर कोई उस मंजिल को पाकर भी खुश नहीं होता, तो कोई भागने में ही जीवन गंवा देता है। इसलिए रास्ता बदलना पड़े तो बदल देना, क्योंकि ये दुनिया मिल भी गई तो क्या, ये बहुत देर से समझ आ